Hey guys, what's up? Welcome back to our YouTube channel. Welcome back to our brand new vlog. So today is a Sunday. It's a beautiful morning. It's currently 6:40. I woke up at 5:15 or something, and I was just doing some basic tasks of the morning. I was cleaning up my room, made my to-do list of the day. You guys have been seeing the ritual quite often on my Instagram. So if you guys haven't followed us there, go follow both our Instagrams, my mom's and mine. So yeah, that's the thing that we've been doing lately. And guess what? Why am I so happy today? Because my exams are officially over after 2 years, 2 whole years. My exams are over, and you guys have no idea on how happy I am today. It's just like another level of happiness that I have. I'm feeling really productive. I'm feeling very happy that finally my exams are over. And plus today is Mother's Day, so happy Mother's Day to all the mothers out there. Happy Mother's Day to my mom. Loads of puchis to you. I love you so so much, and thank you so much for everything that you do for me. And yeah, now abhi the first thing is that we need to go for a driving class, because your girl is driving car now, and I think I've been doing quite decently well these days because mera driving acha ja raha hai. They have kind of given me the full control on the car, and I haven't yet crashed it anywhere, so I think I can count that as a success. तो चलो अभी चलते हैं ड्राइविंग क्लास के लिए. तो कल बारिश हुई थी, तो इतना अच्छा वेदर हो गया ना, इतना अच्छा वेदर, मतलब my favorite weather, and I just cannot wait बारिश आने का, because बहुत हो गया यार, मेरे से नहीं हो रही है गर्मी survive. So yeah, now let's go to the driving class. I'm all ready. मैंने बाल बांध लिए, and then I'm in my outfit for the class, and now let's go and I'll take you guys there. I obviously cannot vlog while I'm driving, or nor can I record it. First is too awkward. Second, I'm driving, so I cannot film that. And I might go out for a practice drive session with my mom and dad today, so that might be recorded because they are my parents and they can record it. So yeah, let's go to the class now. Okay guys, so we are off to the driving class right now, and it is 6:55. I need to get there in 5 minutes because the car leaves at 7. And then usually वो लोग आजकल कर क्या रहे हैं, क्योंकि हमारा सेकेंड बैच होता है पूरे डे का, एक 6 बजे से भी बैच होता है, तो वो लोग लिटरली हमें गाड़ी चलवा के अपने CNG भराने लेके जाते हैं. तो मतलब इट्स फाइन, इट काइंड ऑफ इज़ गुड बिकॉज हमारा यू नो प्रैक्टिस हो जाता है फॉर ट्रैफिक एज वेल. बट देन फिर भी वो लोग कोई बेटर रोड पे ले जा सकते हैं, बट ठीक है, दैट्स फाइन बिकॉज वो CNG पंप वाला एरिया है. इट इज़ नियर टू द स्कूल आई यूज टू गो, सो या आई काइंड ऑफ गो नियर माई स्कूल एवरी डे डीज दिस. बट येस, दैट्स द थिंग, इट्स अ प्रीटी डे टूडे, एंड विल गो टू द क्लास एंड मीट यू गाइज आफ्टर दैट. A few hours later. आज है संडे और हम आ गए हैं श्याम भवी को. कार ड्राइव, एक्चुअली हमने कार ड्राइविंग के लिए डाला है श्याम भवी को अभी, तो आज प्रैक्टिस सेशन है, इसलिए हम निकले हैं श्याम भवी को लेकर के प्रैक्टिस सेशन के लिए. आलोक पीछे है प्रैक्टिस सेशन के बाद बताना, क्योंकि आलोक प्रैक्टिस चला रही है. प्रैक्टिस सेशन के बाद बताना. बिल्कुल, चलो चलो ब्रेक लगाओ. स्पीड ब्रेकर पे 20 के नीचे होना चाहिए. यस, गुड. तो इसके बाद हम बताएंगे कि श्याम भवी ने कैसी ड्राइव की और क्या कर सकती है, कितना सीख पाएगी, नहीं सीख पाएगी. वैसे चला तो ठीक ही रही है. A2 कैसा महसूस हो रहा है आलोक, तुम क्या महसूस कर रहे हो? आलोक को आगे नहीं बिठाया, एक्चुअली आलोक इतना ज्यादा गुस्सा करते रहते हैं, गुस्सा करते रहते हैं, ऐसे करो वैसे करो वैसे करो, तो भी बहुत दे रहे. हाँ, तो अब भाई पेरेंट्स हैं तो थोड़ा सा वो तो रहता ही है डर,
बच्चा सही करेगा नहीं करेगा कोई संभावना नहीं है ना इसमें, अलग से ब्रेकर ब्रेक और कुछ तो है नहीं जिससे हमारा कंट्रोल, तूने ही पूरा कंट्रोल रखा हुआ है तो तुमने ही संभालना है, कुछ गलत होगा तो हम तो गुस्सा करेंगे ही, होने से पहले गुस्सा करेंगे इनफैक्ट। चलो इसका मतलब है कि बेटू अच्छा चला रही है तो तुम्हारा पापा थोड़ा कूल टाइप का है और मैं भी थोड़ा कूल टाइप का महसूस कर रही हूँ। एक्चुअली कॉलेज स्टार्ट होने से पहले इसको ड्राइविंग सिखा के देना है मुझे, घर में कार पड़ी हुई है और बच्चा कैब और टैक्सी स्कूल बस ये सब से जाए, इसका कोई सेंस नहीं। बिल्कुल वो सर्कल है ना ऑफिस, हाँ। बस उधर से सामने भी ये कार ड्राइव, बेटू संभल के, ये कार ड्राइविंग लर्नर ही है। अभी थर्ड ईयर पे चल रहा है ना गाड़ी, तो एटलीस्ट मैं तो ये अच्छे समझा कि डिस्प्ले अगर ना दिखाए तो गुड। वो भी देख रहा हूँ पीछे तो सीख रही है ये भी। बट तुम ठीक चला रही हो, सीख जाओगे, तुम्हें कार नेविगेट करना पूरी तरह। हाँ, एक बार भी थोड़ा और कॉन्फिडेंस आएगा। हाँ, लेकिन एक ध्यान रखना, क्लास खत्म होने के बाद रेगुलर चलाना है। डेली मतलब ध्यान रखना, 4-5 किलोमीटर कम चलो, रात के 9 बजे भी सही। जाओगी ना? हो जाता है मुझे यहाँ पर। नहीं, इधर नहीं रहेगा। हाँ, इधर रहता है ना, सारा शिफ्ट चलता रहता है, 24/7 भी रहती है, सैटरडे संडे ही थोड़ा। कितना अंतर आ गया उस दिन और आज में बेटू। हाँ, क्योंकि वो बेसिक सीख गई ना, उस समय बेसिक ही नहीं पता था, इसीलिए प्रोसेस से कोई भी चीज करनी चाहिए, प्रोसेस से जाना चाहिए। आगे चलो। चल दूं क्या आगे? हाँ। आगे चलो, जैसे वहाँ है सर्कल, वहाँ से फिर मुड़ेंगे, तुमको पता होगा वहाँ से भी टर्न लेता होगा, 3-4 राउंड लगाएंगे, ये सर्कल भी है। हाँ, हमेशा ध्यान रखो ब्रेक, कभी भी ब्रेक को भूलो मत, जब तुमको लग रहा है, मान लो यहाँ पे डॉगी अभी है सामने में या कोई इंसान भी है कुछ भी है, ब्रेक हमेशा दबाओ, हो सकता है तुम गियर चेंज करना भूल रही हो, क्लच दबाना भूल रही हो, ब्रेक दबा दोगे कार रुक जाएगी। गुड, वो भी अच्छा चला रहा है वैसे। उसका उसमें क्या है? लड़का है या लड़का? हाँ, कोई लड़का सीख रहा है, तो सीखने की देरी है फिर उड़ाएगा। वेरी नाइस, वेल डन, ब्रेक लगा कैसे से टर्न किया, स्पीड को कंट्रोल किया। Just came back from the driving session. It went quite well. तो बीच में मेरे साथ क्या हुआ कि मैंने थर्ड गियर की जगह सीधा फिफ्थ गियर लगा दिया और गाड़ी एकदम थर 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 करने लगी, तो उससे मेरा कॉन्फिडेंस यहाँ से सीधा नीचे चला गया। तो मुझे, मैंने लिटरली आधा घंटा सेकेंड गियर के 20 के स्पीड पे मैंने राउंड मारा है, बट उसके बाद मेरा थोड़ा कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ, मैंने गाड़ी रोकी, मैंने वापस से गियर्स वगैरह देखे एंड उसके बाद मैंने फिर थर्ड गियर में चलाया, तो इट वॉज गुड, इट वॉज प्रीटी वेल। आई थिंक अगर मैं 2-3 months एकदम कंटिन्यू प्रैक्टिस करूं तो आई विल बी गुड टू ड्राइव अलोन एज वेल, बट इन फैक्ट आई वोंट बी ड्राइविंग अलोन ऑब्वियसली, माई मॉम वुड बी देयर एवरी सिंगल टाइम व्हेन आई ड्राइव, एटलीस्ट टिल अ ईयर दैट आई एम स्टार्टिंग टू ड्राइव, तो मैं अकेले नहीं ड्राइव करने वाली, बिकॉज यू नेवर नो लाइक द सिचुएशंस कैन गो गुड, इट कैन गो बैड, सो इट्स बेटर टू हैव समवन बाय योर साइड। सो या दैट्स दैट, एंड अभी फिलहाल का आई हैव नो प्लान, नहीं आई हैव अ प्लान, आई हैव टू एडिट अ वीडियो, मैंने सुबह थोड़ा सा एडिट किया था, अभी उसमें थोड़ा बहुत करना है, उसके बाद वी आर प्लानिंग टू पोस्ट इट टुडे एंड वी विल ट्राई टू पोस्ट लाइक रेगुलर व्लॉग्स फ्रॉम नाउ, बिकॉज एग्जाम्स आर ओवर ऑल, वी हैव नो अदर वर्क टू डू, सो विल बी फोकसिंग मोर ऑन द व्लॉग्स, ताकि आप लोगों को भी यू नो यू गेट द बिट्स ऑफ आवर लाइफ, यू कैन ऑल्सो यू नो इन्वॉल्व, गेट इन्वॉल्व, गेट टू नो वॉट इज हैपनिंग। सो या दैट्स दैट, अभी चलते हैं थोड़ी देर एडिटिंग करते हैं, या उसके पहले मैं अपनी नेल पॉलिश लगाऊँ, नहीं पहले एडिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद में जो नेल पॉलिश लगानी है, मैं पहले लगाने वाली थी बट फिर हम लोग चले गए, तो मैंने सोचा बाद में आके लगाऊंगी, तो या लेट्स गेट स्टार्टेड विद एडिटिंग। Thank you.
बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है, क्या बना रहे हो? चिकन, चिकन नंड, चिकन एंड राइस, ये देखो चिकन फ्राई है। और यहाँ पर है चिकन ग्रेवी और ये है राइस, इंद्रानी राइस। यस, वेरी लॉन्ग टाइम, बट अभी वी हैव सक्सेसफुली सिक्योर्ड माई मॉम्स मदर्स डे गिफ्ट। मुझे मैं कल लेने वाली थी, बट देन कल मैं पैसे लेके जाना भूल गई, तो इसलिए मैं आज मतलब मम्मी को मैंने बोला कि मुझे अकेले वॉकिंग करने जाने दो। नहीं, तुम क्यों जाना चाह रहे हो अकेले? तो हाउ टू टेल हर दैट आई हैव टू जस्ट गो एंड गेट योर गिफ्ट, सो इसलिए आई एम हियर। एंड द गिफ्ट इज़ रियली गुड। मुझे लगा ऐसे चॉकलेट तो ठीक है, इतना चॉकलेट अभी नहीं खाना, तो मैंने ऐसा गिफ्ट सोचा जो मम्मी को बहुत पसंद है एंड आई होप उनको पसंद आएगा। सो या लेट्स सी हर रिएक्शन वंस वी रीच होम। हैप्पी मदर्स डे। थैंक यू। खोलो खोलो, गेस करो क्या है। कुछ भी गेस नहीं कर सकती। डायलॉग नहीं, गेस करो क्या है। कुछ दो चीज है क्या? पता है, गेस तो करो। कुछ दो चीज नहीं, आइटम गेस करो। ब्रश। यस, खोल ही लो। मेकअप ब्रश नहीं है, मुझे वो देखना है। अब गेस करो क्या पसंद है तुमको। बहुत मुझे तू बहुत पसंद हो। हाँ, मेरा ही छोटा वर्जन पैक करके फाड़ भी सकती हो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ क्या? हाँ उसी में मजा आता है, गिफ्ट तो फाड़ना होता है। अब भी जाइए, बताओ क्या है। ब्रश भी है। हाँ, ब्रश मैंने किया था ना गैस, देखा मेकअप ब्रश नहीं तो। थैंक यू, वेलकम। हाय गाइस, सो इट इज द नेक्स्ट डे एंड गेस व्हाट, क्या हो चुका है अभी बताओ। रिजल्ट आ गया, 12th का रिजल्ट आ चुका है, और ये बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड था। मतलब CBSE तक का नोटिस आया था कि 20th के बाद ही वो रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। एक बीच में रूमर आया था कि 3rd of May को आएगा, तो वो तो आया नहीं, वो मैंने बिलीव भी नहीं किया था क्योंकि CBSE इतनी जल्दी दे नहीं सकता है रिजल्ट। तो क्या लगा? लिपस्टिक मामा की मिट्टी है गाइस। तो हाँ, उसके बाद फिर आज रैंडमली मैं हम लोग लंच खाने जा रहे थे, तो मेरा फोन पूरा टिंग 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 बजने लगा, तो मैंने देखा। नहीं, मुझे एक्चुअली लग रहा था ना, दो दिन से लग रहा था कि रिजल्ट आने वाला है। मैं कंटिन्यू पूछ रही थी बेटू से, रिजल्ट आ गया क्या, एक बार चेक करो। लेकिन फाइनली आ गया, आ चुका रिजल्ट। एंड ठीक है, मतलब डिसेंट स्कोर है, आई वोंट से कि बहुत बुरा है, आई वोंट से कि बहुत एक्सेप्शनल है। मतलब जितना किया था उसके हिसाब से ही आया है मुझको, तो मेरा रिजल्ट इज शांभवी गॉट 84.4% 84.4% इन CBSE क्लास 12th। सो मेनी कांग्रेचुलेशन। थैंक यू सो मच। थैंक यू। और मतलब ठीक है, आई वाज एक्सपेक्टिंग अबव 85 क्या आई एम हैप्पी। तो हाँ, मम्मा इज वेरी हैप्पी, मम्मी को एकदम कोई टेंशन ही नहीं उस बात का। पापा इज ऑल्सो हैप्पी अबाउट इट, तो आई एम फाइन। ठीक है, अच्छे आए, और मतलब ठीक है, मैंने एक्चुअली बेस्ट ऑफ 5 करके बताया, क्योंकि यू कैन, देर इज दिस थिंग CBSE के मार्किंग स्कीम पे दैट यू कैन यू नो टेक द 5 बेस्ट सब्जेक्ट्स दैट यू हैव स्कोर्ड। लेकिन मेरा ऑनेस्टली बेस्ट ऑफ 5 एंड नॉर्मल विद ऑल द सब्जेक्ट्स भी सेम स्कोर आ रहा है, मतलब ज़्यादा वेरिएशन नहीं आ रहा है उसमें, तो इसलिए आई एम जस्ट टेकिंग द बेस्ट ऑफ 5। उसमें बोलने में ज़्यादा अच्छा लग रहा है वो, बट ओवरऑल उतना ही है, इट इज़ नॉट रियली डिफरेंट। तो यस, मेक श्योर आप लोग भी अपना कमेंट्स में बताओ कि आपको कितना परसेंट आया,
कितने अगर ज्यादा आया तो मैंने कांग्रेचुलेशंस का, और कम भी आया तो कोई बात नहीं है, कोई बात फिर नहीं। अच्छे से और पढ़ाई करेंगे और अच्छा से अच्छा करने की कोशिश करेंगे लाइफ में, कुछ प्रॉब्लम नहीं, ये रिजल्ट से कुछ भी नहीं होता है, सो डोंट वरी। कोई भी बोलता है आपको रिजल्ट कम आए मार्क्स कम आए, डोंट वरी, कोई नहीं देखने वाला है अगले 5 साल के बाद या इवन दो साल के बाद, 1 साल के बाद, जैसे ही आप कॉलेज चले जाओगे कोई भी नहीं देखने वाला, तो कोई मैटर नहीं करता है, अगर कम भी आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आगे के लिए और अच्छा कर सकते हो। यस, और एट द एंड जो आपके स्किल्स है, जो आपकी जो आपको करना अच्छा लगता है वही काम में आने वाला है, तो अपने स्किल्स को डेवलप करो, हो सकता है एग्जाम अच्छा नहीं गया वो पर्टिकुलर दिन पे तो कोई बात नहीं। एंड यस, आप लोग अपने भी मार्क्स बताना, ज़्यादा है तो हम भी थोड़ा और मोटिवेट हो जाएंगे और यू नो हार्डवर्क करने की और अच्छे मार्क्स लाने की, और कम आया तो भी टेंशन मत लो, यही सब चीज़ है, सबको उतने ही आते हैं, कुछ इतना टेंशन वाला बात है नहीं। तो यस, दैट वाज माय परसेंट, दैट वाज माय रिजल्ट, हमने 10th का ही बनाया था, ये 12th का भी, 12th का से रिएक्शन वीडियो नहीं बनाया क्योंकि बहुत ही रैंडमली रिजल्ट आ गया, और उस समय ऐसे मैं ऐसे ऐसे हो गया, मेरे को नहीं देखा, हम एक्चुअली हम लंच खा रहे थे और फटाफट ऐसे दौड़ भाग कर आए, छोड़ हमारा वो कुछ सिचुएशन ऐसा था कि हम रिकॉर्ड नहीं कर पाए, और ये तो उस समय रिकॉर्ड नहीं कर पाए, मेरा पूरा से हो गया था, मुझे देखना ही नहीं था रिजल्ट, लेकिन ठीक है जो है अच्छा हुआ। एंड यस, विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो, दैट इज फॉर टुडेस वीडियो, बाय बाय।